لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. محترم ناظرین، ہفتہ وار پروگرام حسن احوال اور آپ کا میزبان ڈاکٹر حافظ محمد منیر الازہری آپ کے ساتھ ہے. عید کے ایام ہیں اور اس کے ساتھ ہی حج کے ایام بھی ہیں. آج عید کے ایام بھی ختم ہونے والے ہیں اور ان ایام میں آپ جانتے ہیں کہ ہر نماز کے بعد تکبیرات پڑھنی ہوتی ہے. نویں ذوالحجہ کی فجر سے لے کر فجر کے بعد سے لے کر تیرہویں ذوالحجہ کی عصر تک عید کی تکبیرات پڑھنی ہوتی ہیں اور وہ یہ ہیں: اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد. یہ سنت ہے. آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ تکبیرات اسی طرح عطا فرمائی ہیں. جو لوگ حج پہ نہیں جا سکے تاکہ وہ بھی اس برکت میں شامل ہو سکیں، اس رحمت کو حاصل کر سکیں جو برکت اور رحمت حجاج کرام کو وہاں مکہ پاک میں حاصل ہو رہی ہے، تو جو لوگ حج کر کے پہلے آ چکے ہیں پہلے سالوں میں یا پھر ابھی تک نہیں جا سکے، تو وہ اس شعور کے ساتھ یہاں بھی اپنی گھڑیاں گزاریں. آپ اس شعور کو، اس احساس کو حاصل کر سکتے ہیں کہ جب حج کے ایام ہوں تو آپ عید کی تکبیرات پڑھیں ہر نماز کے بعد، اور جب بھی موقع ملے تو بار بار یہ کلمات کہیں: لبیک اللہم لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت والملک لا شریک لک. اور پھر یہ تکبیرات ہیں: اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد. تو اس سے انسان کے دل میں اور باطن میں ایک خوشی اور سرور حاصل ہوتا ہے. انسان جب اللہ کا نام بلند کرتا ہے تو اللہ کا نام بلند کرنے سے انسان کا ظاہر بھی پاک ہوتا ہے، باطن بھی پاک ہو جاتا ہے. سورہ بقرہ کے اندر ارشاد ہے: فَإِذَا قَدَيْتُم مَنَاسِكَكُمْ، جب تم حج کے مناسک ادا کر چکو، فَاذْكُرُوا اللَّهَ كَذِكْرِكُمْ آبَاءَكُمْ اَوْ أَشَدَّ ذِكْرًا، تو پھر اللہ تعالیٰ کو ایسے یاد کرو جیسے تم اپنے آباء و اجداد کو یاد کرتے ہو، یا اس سے بھی زیادہ شدید انداز میں یاد کرو. تو گویا کہ یہ حکم ہے قرآن کا، اللہ کو یاد کرو جب تم مناسک حج ادا کر چکے ہو یا مناسک حج ادا کر رہے ہو، اور حج مناسک حج کی ادائیگی کے بعد پھر تم بھرپور طریقے سے اللہ کا ذکر کرو. کیونکہ حج کا مقصود کیا ہے؟ حج کا مقصود اپنا تعلق اللہ سے اور مضبوط کرنا ہے، اور اس حد تک مضبوط کرنا ہے کہ 24 گھنٹے صرف اللہ کی ذات ہمارے سامنے ہو، ہم اللہ کو حاضر ناظر سمجھیں. تو اللہ رب العزت ہمیں اپنا ذکر کرنے کی توفیق عطا فرمائے. محترم ناظرین، عید کے ایام ہیں، حج کے ایام ہیں، تو ان ایام کی خصوصی رحمتیں اور برکتیں ہیں. آپ سکرین پر دیے گئے نمبر کو ڈائل کر کے
आप कॉल भी कर सकते हैं, दुआ के लिए भी कह सकते हैं। आप अपनी खुशी और ईद की जो खुशियां हैं हमारे साथ शेयर कर सकते हैं। आप अपने सवालात भी पूछ सकते हैं, कॉल्स ओपन हो चुकी हैं। आप इस वक्त अपने सवालात, दुआएं और दीगर चीज़ें हमारे साथ शेयर कर सकते हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें ईद के अय्याम की रहमतें और बरकतें अता फरमाए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का इरशाद है, वज़कुरुल्लाह कसीर लअल्लकुम तुफ्लिहून, सूरह अनफाल आयत नंबर 45। अल्लाह ताला को तुम याद करो ताकि तुम कामयाब हो जाओ। सूरह बकरा आयत नंबर 152 के अंदर इरशाद है, फज़कुरूनी अज़कुरकुम, ए लोगो तुम मुझे याद करो मैं तुम्हें याद करूँगा। तो ये दुनिया है, इसमें हमने अपने रब को याद करना है और भरपूर तरीके से याद करना है, दिन रात याद करना है। क्यों? ताकि कल जब कयामत का दिन हो तो वो खालिक व मालिक हमें याद रखे। इसी तरीके से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का सूरह अहज़ाब आयत नंबर 41 के अंदर इरशाद है, या अय्युहल्लज़ीन आमनुस्कुरुल्लाह ज़िक्रन कसीरा, ए ईमान वालो अल्लाह ताला को बहुत ज़्यादा याद किया करो, यानी जिक्र कसीर करो, बहुत याद करो अल्लाह ताला को। जिक्र कसीर का मतलब क्या है? जिक्र कसीर का मतलब ये है कि इंसान 24 घंटे 24 आवर्स, दिन और रात, हर वक्त, हर आन, हर लम्हा अल्लाह ताला को अपने दिल में हाजिर करे, याद रखे, हर वक्त अल्लाह अल्लाह करे। कोई भी काम करने लगे तो अल्लाह का तसव्वुर उसके सामने आ जाए। कोई भी अच्छा काम करे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के साथ आगाज करे, और जब भी उससे कोई बुरा काम होने लगे तो अल्लाह की ज़ात का तसव्वुर सामने आए कि अल्लाह मुझे देख रहा है, ताकि इंसान वो गलत काम ना कर सके। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि तुम मुझे जिक्र कसीर के साथ याद करो। जिक्र कसीर क्या है? दिन रात, हर घड़ी, हर आन, हर सेकंड अल्लाह ताला को याद करना। अब ये कैसे मुमकिन है कि इंसान 24 घंटे अल्लाह ताला को याद करे? वो मुमकिन है। नमाज हम पढ़ते हैं तो फिर भी अल्लाह को याद करते हैं, कुरान पढ़ते हैं तो वो भी अल्लाह का जिक्र है, अल्लाह की याद है। जब हम कारोबार करते हैं जायज़ तरीक़ों से, शरी तरीक़ों के मुताबिक, शरी कवानीन के मुताबिक, तो वो भी अल्लाह की याद है। जब हम हज करते हैं तो वो भी अल्लाह की बहुत बड़ी याद है। और ये इस्लाम का ये वो अजीम शान रुकन है कि जिसको देखने के बाद बड़े बड़े लोगों के दिलों में इस्लाम की अजमत और हैबत बैठ जाती है कि ये देखे, ये है वो इस्लाम कि जिसने पूरी दुनिया के मुसलमानों को, वो किसी भी नस्ल से हैं, किसी भी रंग से हैं, किसी भी खानदान से हैं, किसी भी कबीले से हैं, एक जगह इकट्ठा कर दिया। इन्ना उम्मतकुम उम्मतम वाहिदा, कि बेशक ये एक उम्मत है, इसमें कोई तफरीका नहीं, इसमें कोई इख्तलाफ नहीं, इसमें कोई झगड़ा नहीं है। अब ये एक होकर अल्लाह की इबादत कर रहे हैं, अल्लाह का जिक्र कर रहे हैं। जब इस अंदाज में इंसान अल्लाह का जिक्र करता है तो फिर 24 घंटे अल्लाह ताला उसे अपने कुर्ब के अंदर रखता है। फिर अगर वो कोई गलत काम करने लगे तो अल्लाह ताला उसकी दस्तगीरी फरमाते हैं, अल्लाह ताला की रहमत आगे बढ़ के उसे थाम लेती है ताकि वो गलत काम ना कर सके। इसी तरीके जब इंसान हर वक्त अल्लाह का तसव्वुर जहन में रखता है, जिसे फना फिल्ला का मकाम कहा जाता है, हमारे जो तसव्वुफ है, तसव्वुफ के अंदर जो मकामात है उसमें आखिरी मकाम बंदे का वो फना फिल्ला है। फना फिल्ला का मतलब ये है कि इंसान अल्लाह की ज़ात में फना हो जाए, हर वक्त उसी को सोचे। और हज जो है ये उसकी सबसे बेहतरीन सूरत है कि हज में इंसान अल्लाह ताला की ज़ात में खो जाता है, फना हो जाता है, उसे सिर्फ अल्लाह ताला ही हर तरफ उसके जलवे दिखाई देते हैं। अब देखिए सूरह इसरा के अंदर इरशाद है, सुबहानल्लज़ी असरा बिअब्दिही लैलम मिनल मस्जिदिल हराम इलल मस्जिदिल अक्सा, पाक है वो ज़ात जो अपने अब्दे खास को रात के मुख्तसर हिस्से में सैर के ऊपर ले गई। तो अब्दे खास से क्या मुराद है?
عبد خاص سے مراد بندہ خاص حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات ہے، وہ عبد خاص ہیں، اور ان کو یہ مقام ملا کیونکہ انہوں نے اپنی ذات کو عبادت کے اندر گم کر دیا، فنا کر دیا اللہ کی ذات میں، فنا فی اللہ کے اعلیٰ مقام پر آپ فائز ہیں، اس لیے اللہ رب العزت نے انہیں عبادت کا اعلیٰ درجہ عطا کیا، وہ نبی ہیں، وہ معصوم ہیں، انہوں نے یہ ساری ریاستیں، ساری پریکٹس اس لیے کی تاکہ آنے والے انسانیت کے لیے رہنما اصول چھوڑ کے جائیں، آنے والی انسانیت کو علم ہو کہ کس طریقے سے اللہ کو یاد کرنا ہے، کس طریقے سے اللہ کی عبادت کرنی ہے. اللہ رب العزت ہمیں اپنی عبادت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اس ضمن میں کچھ احادیث جو اللہ تعالیٰ کے ذکر کے متعلق ہیں وہ میں پیش کرنا چاہوں گا. عن ابی ہریرۃ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کلمتانی خفیفتانی علی اللسانی ثقیلتانی فی المیزانی حبیبتانی الی الرحمن سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم. متفق علیہ. یہ حدیث پاک امام بخاری اور امام مسلم نے روایت کی ہے، اور اس کے پہلے راوی سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ہیں، اور اس کو امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے اپنی کتاب کی آخری حدیث کے طور پر لکھا ہے، یعنی اس پہ آ کے اپنی صحیح کو ختم کر دیا. اس سے بھی اس حدیث کی اہمیت کا اندازہ ہوتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ دو کلمے ایسے ہیں جو انسان زبان سے بولے تو بڑی آسانی کے ساتھ بول سکتا ہے، ثقیلتان فی المیزان، اور وہ اپنے وزن کے اعتبار سے بڑے بھاری ہیں، کہ جب کل قیامت کا دن ہوگا تو وہ دو کلمے اگر میزان میں رکھے جائیں گے تو وہ بھاری ہوں گے. حبیبتانی الرحمن، اور اللہ تعالیٰ کو بڑے محبوب ہیں، اللہ تعالیٰ کے نزدیک بڑے پسندیدہ ہیں. وہ کون سے کلمات ہیں؟ وہ جی ہیں سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم، سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم. اس کا معنی یہ ہے کہ سبحان اللہ، کہ اللہ تعالیٰ کی ذات ہر عیب سے پاک ہے، و بحمدہ سبحان اللہ و بحمدہ، اور وہی ذات ہر تعریف کے لائق ہے، سبحان اللہ العظیم، اور وہ عظیم ذات ہر قسم کے نقص سے، عیب سے پاک ہے. دیکھیں جب انسان یہ کلمات ادا کرتا ہے اللہ تعالیٰ کی شان کو بیان کرنے کے لیے، اللہ تعالیٰ کی توحید کو بیان کرنے کے لیے، تو اللہ تعالیٰ کی ذات خوش ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ کی رضا اس پڑھنے والے کو یہ حاصل ہو جاتی ہے کہ جب وہ بندہ خاص یہ کلمات ادا کرتا ہے خاص وقت کے اندر سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم، تو اللہ تعالیٰ کی ذات اس پر راضی ہوتی ہے، خوش ہوتی ہے، اسے اپنا مقام قرب عطا کرتی ہے. اسی طرح ایک اور حدیث پاک سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لأن أقول سبحان اللہ والحمد للہ ولا إله إلا الله والله أكبر أحب إلي مما طلعت عليه الشمس. سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اگر میں یہ کہوں سبحان اللہ والحمد للہ ولا إله إلا الله والله أكبر، تو یہ کلمات میرے نزدیک زیادہ پسندیدہ ہیں ہر اس چیز سے جس پر سورج جو ہے وہ طلوع ہو رہا ہے، کہ کائنات، اس سے مراد کائنات کی ہر چیز، کائنات کی تمام اشیاء اس سے مراد ہیں، پوری کائنات اس سے مراد ہے، کہ پوری کائنات ایک طرف ہے لیکن یہ کلمات ایک طرف ہیں، کہ اگر میں یہ کہتا ہوں سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، تو یہ کلمات اگر انسان ادا کرے تو یہ کائنات کی تمام اشیاء سے یہ کلمات اللہ کے نزدیک زیادہ پسندیدہ ہیں. اللہ رب العزت ہمیں وہ کلمات ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے جو ہمیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سکھائے ہیں، ان کی تعلیم دی ہے، وہ ہمیں سکھائے ہیں وہ کلمات. اللہ رب العزت ہمیں وہی کلمات ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ایک اور حدیث پاک عن ثوبان
قال كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إذا انصرف من صلاة استغفر ثلاثا. حضرت صوبان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب نماز پڑھ کے فارغ ہوتے تو تین مرتبہ استغفار کہتے، استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ، یہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا طریقہ کار ہے. حدیث پاک میں ہے، یہ حضرت صوبان کی یہ روایت ہے کہ جب بھی انسان نماز پڑھے تو نماز پڑھنے کے بعد تین مرتبہ وہ استغفار کہے، سبحان اللہ استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ، استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ، استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ، اور اس کے بعد پھر یہ دعا کہے، اللہم انت السلام و منک السلام تبارکت یا ذا الجلال والاکرام. تو یہ وہ دعا ہے اور یہ وہ کلمات ہیں جو آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں سکھائے ہیں کہ ہر نماز کے بعد تین مرتبہ استغفار کی جائے. تو یہ آپ کی سنت ہے تین مرتبہ استغفار پڑھنا. اور ایک روایت میں یوں ہے کہ امام اوزائی سے پوچھا گیا کہ جو کہ اس حدیث کے ایک راوی بھی ہیں، کہ استغفار جو ہے وہ کیسے ہوگی؟ تو آپ نے فرمایا کہ آپ یوں کہیں، استغفر اللہ استغفر اللہ. اگر پورا بھی کہنا چاہیں تو آپ کہہ سکتے ہیں، استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ. اور اگر تین مرتبہ یوں کہنا چاہیں، استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ، یا اللہ میں تیری بخشش طلب کرتا ہوں، تیری بخشش کا طلبگار ہوں، یا اللہ میں تیری بخشش کا طلبگار ہوں، تو یوں کہنا بھی بہتر ہے اور جائز ہے. عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال اقرب ما يكون العبد من ربه وهو ساجد فاكثر الدعاء، رواه امام مسلم. امام مسلم کی روایت ہے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے کہ آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ انسان اپنے رب کے قریب سجدے کی حالت میں ہوتا ہے، اس لیے دعا کرو، بہت زیادہ دعا کیا کرو، سجدے کی حالت میں جا کے دعا کیا کرو. اور یا پھر اس کا معنی یہ ہے کہ اس طرح زیادہ دعا کیا کرو کہ اللہ رب العزت تمہیں سجدہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے، بہت زیادہ سجدہ کرنے کی اللہ تعالیٰ تمہیں توفیق عطا فرمائے. ایک اور حدیث پاک ہے، عن ابی موسیٰ الاشعری عن النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قال مثل الذی یذکر ربہ والذی لا یذکرہ مثل الحی والمیت. سیدنا ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ وہ شخص جو اللہ کا ذکر کرتا ہے اور وہ شخص جو اللہ کا ذکر نہیں کرتا، ان دونوں کی مثال ایسے ہے، جو رب کا ذکر کرتا ہے وہ زندہ ہے اور جو رب کا ذکر نہیں کرتا وہ مردہ ہے. اب آپ اندازہ لگا لیجئے کہ رب کا ذکر کرنے والا زندہ انسان ہے اور رب کے ذکر سے دوری اختیار کرنے والا وہ مردہ ہے. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ سانسیں ختم ہوئیں تو انسان مردہ ہو گیا، لیکن نہیں، اصل مردہ وہ ہے جو زندہ ہوتے ہوئے بھی رب کا ذکر نہیں کرتا. اسے اللہ تعالیٰ نے صحت دی ہے، اسے اللہ رب العزت نے ہر چیز عطا فرمائی ہے، اور صحت دی، اسے عقل دی، اسے دولت دی، اسے گھر بار دیا، اسے دنیا کی ہر نعمت دی ہے، اس کے باوجود وہ اللہ کا ذکر نہ کرے تو وہ مردہ ہے. ہمارے ساتھ ایک کالر ہیں، دیکھتے ہیں وہ ہم سے کیا پوچھتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی السلام علیکم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ جی آواز آ رہی ہے آپ کی. جی جی میں پہلے یہ کہوں گی کہ میرے لیے، میرے گھر کے لیے، سب کے لیے اور امت رسول اللہ کے لیے دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے پلیز. دوسری چیز میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ آج جو مہینہ اور آج جو دن چل رہے ہیں یہ بہت مقدس اور بہت اللہ تعالیٰ کی خاص رحمت ہے ہم مسلمانوں پر، کہ یہ تمام ارکان جو ہم اسلام کے پانچ رکن ہیں، یہ حج جو ہے، یہ تمام رکن ان میں شامل ہیں، اور یہ ایسا مقدس
महीना अल्लाह ताला ने हम पर दिया है कि जिसकी हम जितनी भी शुक्र अदा करें बहुत कम है। और जलीलुल कदर पैगंबर हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को जो अल्लाह पाक परवरदिगार ने रुतबा और मुकाम दिया और उनको पेशवा बनाया, क्योंकि उनकी वफादारियाँ और उनकी अकीदा जो था इतना मजबूत और इतना अल्लाह पर यकीन रखने वाले, वाहद होने के बावजूद एक कौम का काम किया उन्होंने, ये चीज़ें है। दूसरी चीज़ ये है कि उनकी फैमिली में हज है क्या, हम हज क्यों करते हैं, हमें हज की रूह समझ कर ही हज करना चाहिए। बहुत जी बहुत शुक्रिया आपका। सबसे पहले हम आपके लिए दुआ करते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज्जत आपको सेहत व आफियत के साथ भरपूर रहमतों भरी ज़िंदगी अता फरमाए। और इसके साथ साथ जो आपने फ़लसफ़ा हज बयान किया है हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की शख्सियत के हवाले से, जिसे कुरान ने सूरह हज के अंदर इरशाद फरमाया इन्ना इब्राहीम काना उम्मा, के बेशक हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम एक पूरी उम्मत है। सॉरी ये सूरह हज की नहीं, ये सूरह नहल की आयात में से एक आयत है कि बेशक हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम पूरी उम्मत हैं। पूरी उम्मत से क्या मुराद, पूरी उम्मत के लीडर हैं। और आपके अंदर वो सारे खसाइस, वो सारे औसाफ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने रखे कि जिससे क़यामत तक आने वाली पूरी इंसानियत फ़ायदा उठाती है रहेगी। इसलिए अगर मौजूदा दौर में तमाम मज़ाहिब जो है वो जमा हो सकते हैं, तो वो दीनी इब्राहिमी के ऊपर जमा हो सकते हैं। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने हबीब मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम को हुक्म इरशाद फरमाया कि दीन इब्राहिमी की पैरवी करो। तो दीन इब्राहिमी वो तरीक़ा है कि जिस पर चलकर इंसान अल्लाह ताला का क़ुर्ब हासिल करता है। और हकीकत में तमाम अदियान जो हैं वो एक हैं, उनमें कोई इख्तलाफ नहीं है, क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान के अंदर इरशाद भी फरमाया इन्नद्दीन इंदल्लाह इस्लाम, के बेशक दीन अल्लाह के नज़दीक ये इस्लाम है। सूरह आले इमरान की आयत है कि दीन हर सूरत में इस्लाम ही है। कोई भी नबी आया, कोई भी रसूल आया, तो उसने इस्लाम की तबलीग की है। और हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम आपकी ज़ात आखिरी नबी हैं और आप उस दीन की तकमील करने के लिए आए थे। इसलिए सूरह मायदा के अंदर इरशाद है اليوم اكملت لكم دينكم واتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الاسلام دينا, आज के दिन मैंने तुम्हारे लिए दीन को मुकम्मल कर दिया और واتممت عليكم نعمتي, और मैंने तुम पर अपनी नेमतों को तमाम कर दिया। कौन सी नेमत? नेमत यह है कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम सबसे बड़ी नेमत हैं। आप नेमत कुबरा हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमें वो नेमत अता फरमाई और ये नेमत मुकम्मल हो गई। उसके बाद वरदीतु लकुमुल इस्लाम मदीना, और मैंने तुम्हारे लिए दीन को, इस्लाम को एज ए दीन चुन लिया है। तो गोया कि ये दीन अपनी हतमी शक्ल को पहुंचा और उसमें जो अहम रुकन है वो हज का रुकन है। और जब इंसान हज कर लेता है तो फिर इस्लाम का मुंतहा पा लेता है, इस्लाम की अजमत को पा लेता है, इस्लाम की मेराज हासिल करता है। अगर ये जुमला कहा जाए तो ज़्यादा मुनासिब है कि हज करने वाला इंसान इस्लाम की मेराज को पा लेता है। और मेराज वो मकाम है जिसके बाद कोई मकाम नहीं है। इससे बड़ी और क्या बात होगी कि एक कलमा गो मुसलमान मर्द या औरत को इस ज़िंदगी में उसे मेराज का मकाम हासिल हो जाए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उन तमाम को जो हमारे बहन भाई हैं जो अभी तक हज नहीं कर पाए, अल्लाह ताला उन्हें हज करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जो हज कर रहे हैं इस साल, आप हज के मनाज़िर स्क्रीन के ऊपर भी देख रहे हैं, अल्लाह ताला उनके हज को कबूल फरमाए और हर एक को इबादत के साथ भरपूर ज़िंदगी गुजारने की तौफीक अता फरमाए। एक और हदीस पाक عن جابر رضي الله تعالى عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم افضل الذكر لا اله الا الله. سيدنا جابر رضي الله تعالى عنه کی روایت ہے کہ آقا دو عالم صلى الله عليه وآله وسلم کو انہوں نے فرماتے ہوئے سنا
कि सबसे बेहतरीन जिक्र जो है वो ये कहना है, ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह ताला के अलावा कोई माबूद नहीं है, कोई इबादत के लायक नहीं है। मोहतरम नाज़रीन, एक मुख्तसर सी ब्रेक का वक्त हुआ चाहता है, हम ब्रेक पर जाएंगे, आप हमारे साथ रहेंगे। ब्रेक के बाद आपसे दोबारा मुलाकात होगी और उस हिस्से में आप अपने सवालात और अपनी कॉल्स आप करके दुआ के लिए कह सकते हैं। हमारे साथ रहिएगा, थोड़ी देर के बाद मुलाकात होती है इंशाअल्लाह। لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك. Welcome back محترم ناظرين, प्रोग्राम हुस्न अहवाल में आपको खुश आमदीद। इस हिस्से में आप स्क्रीन पर दिए गए नंबर को डायल करके आप कॉल कर सकते हैं, आप दुआ के लिए कह सकते हैं, आप सवालात पूछ सकते हैं। इस वक्त कॉल्स ओपन हैं। ब्रेक पर जाने से पहले हम फलसफा हज को बयान कर रहे थे और इन अय्याम की जो खसूसी रहमतें हैं, जो बरकतें हैं, उनको हम बयान कर रहे थे। हजरत जाबिर रजी अल्लाह ताला अनु बयान करते हैं कि मैंने आका दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना कि सबसे बेहतरीन जिक्र ला इलाहा इल्लल्लाह ये कहना है, ये ऐलान करना है कि अल्लाह के अलावा कोई माबूद नहीं, अल्लाह ही इबादत के लायक है। बार बार ये कहना, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह। तो हज का मकसूद तौहीद है, अल्लाह ताला का कुर्ब है, अल्लाह ताला की नज़दीकी है, इसे हज कहा जाता है। एक और हदीस पाक हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से, अन जाबिरिन अनिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम काल, मन काला सुबहानल्लाहि व बिहम्दिही गुरिसत लहु नखलतुन फिल जन्ना, जिसने ये कहा सुबहानल्लाह व बिहम्दिही, उसके लिए जन्नत में एक खजूर का दरख्त जो है वो बो दिया जाता है। हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की रवायत है कि जो शख्स ये कलिमा अदा करता है सुबहानल्लाह व बिहम्दिही, तो उसके लिए जन्नत में एक खजूर का दरख्त जो है उसका दाना जो है वो रख दिया जाता है, बीज बो दिया जाता है। इससे ये भी पता चला कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को दरख्त कितने पसंद हैं और कयामत वाले दिन जो जन्नत होगी, जन्नत में हर तरफ दरख्त ही दरख्त होंगे और जहन्नम क्या है कि जिसमें कोई दरख्त ना होगा। अब वो घर जिसमें कोई दरख्त ना हो, आप अंदाज़ा कर लें कि उसकी क्या कैफियत होगी। इसलिए अमूमन घरों में सब्जा रखा जाता है, एक गार्डन छोटा सा होता है जिसमें पौधे होते हैं, जिसमें दरख्त होते हैं, ताकि जन्नत की मिसाल हो। तो कयामत के दिन जन्नत में बहुत ज़्यादा बार बार कहा गया कि बागात होंगे। बागात का मतलब क्या है? बागात का मतलब ये है कि जन्नत कहते हैं बाग को, कि जिसमें दरख्त हों, जिसमें पौधे हों, जिसमें नहरें जारी हों, उसे जो है वो बाग कहा जाता है, और जिसमें ये चीज़ें ना हों वो जहन्नुम है। इसी से आप इस मिसाल को समझ सकते हैं कि जो इंसान अल्लाह का जिक्र करता है, गोया के वो दरख्तों के बीज लगा रहा है, वो बीज लगा रहा है, वो तनावर दरख्त बनते जाएंगे। कल जब कयामत का दिन होगा तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसे अपनी बख्शिश मगफिरत और रहमत अता फरमाएंगे और वो जन्नत के अंदर जाएगा, तो उसे उस जगह भेजा जाएगा जहाँ पर उसके लगाए हुए दरख्त उसे दिखाए जाएंगे कि देखो तुम ये कलमे अदा किया करते थे सुबहानल्लाह व बिहम्दी, सुबहानल्लाह व बिहम्दी, तो तुम्हारे नाम का एक खजूर का दरख्त जो है वो लगा दिया जाता था। अब तुम ये सारे दरख्त जो हैं ये तुम्हारे हैं, इसकी छाव में बैठो, जो तुमने मेहनत की थी
आज तुम्हें उसका कयामत के दिन फल दिया जा रहा है। तो ये इस कलमे की फजीलत है और अजमत है। आप देखिए कि हज में ये सारे कलिमात हम अदा करते हैं, अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द सुभानल्लाहि व बिहम्दी ला इलाहा इल्लल्लाह। ये सारे कलिमात हम बार बार, कितनी मर्तबा ये कलिमात अदा करते हैं, हजारों मर्तबा कलमे अदा करते हैं। और उस वक़्त माहौल ऐसा होता है कि इंसान इन कलिमात की रूह के अंदर खो जाता है, इनकी मानवियत में चला जाता है, लुत्फ महसूस करता है, उसे उसकी लज्जत मिलती है, वो बार बार अल्लाह का नाम बुलंद करता रहता है। एक और हदीस पाक हजरत अबी मूसा रजी अल्लाह तआला की रवायत है, अन अबी मूसा काला काला ली रसूलुल्लाही सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम अला अदुल्लुक अला कंज़ मिन कुनूज़िल जन्नत। हज़रत अबू मूसा रिवायत करते हैं कि आका दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने मुझे इरशाद फरमाया, क्या मैं तुम्हारी रहनुमाई न करूं कि मुझे जन्नत के खजानों में से कोई खजाना मैं तुम्हें न बता दूं, कि जन्नत के खजानों में से कौन सा खजाना मैं तुम्हें दूं। फकुलतु बला या रसूल अल्लाह, मैंने अर्ज की या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये बड़ी खुश नसीबी की बात है कि मुझे आप बताएं कि जन्नत के खजानों में से कौन सा खजाना कैसे हासिल किया जाता है। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि तुम ये कलमे कहा करो, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्ला, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्ला, कि कोई भी ताकत नहीं है, कोई भी किसी किस्म की फरमा रवि नहीं है सवाए अल्लाह ताला की ज़ात के, कोई भी कुदरत कोई भी ताकत सवाए अल्लाह के नहीं है। अल्लाह जो है वो हर ताकत का मालिक है, हर किस्म की बादशाही उसी की है। जब इंसान ये कलिमात अदा करता है तो उसे जन्नत के खजाने हासिल हो जाते हैं। हाजरीने मुहतरम, आप देख रहे हैं कि ये किस तरीके से अल्लाह रब्बुल इज्जत जन्नत की सारी बहारें अपने बंदों को देना चाहता है। आप हज का जो फलसफा है उसके अंदर ये सारी चीज़ें आपको हासिल होंगी। और फिर हज को जो मकासिद हैं वो ये कि जब इंसान हज कर लेता है या हज नहीं कर सका तो हज पर जाने का इरादा रखता है, तो हज के जो रिजल्ट हैं जो नतायज हैं वो क्या होने चाहिए। सबसे पहले इंसान रुक जाए जुल्म करने से, जुल्म ना करे इंसान। अब वापस आ गया है और अल्लाह ताला ने उसे बहुत बड़ी नेमत अता की हज की सूरत में, अब उसे चाहिए कि वो जुल्म ना करे किसी किसी के ऊपर। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अपने महबूबे करीम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम को पूरी कायनात के लिए रहमत बनाकर भेजा। आपकी जौजा मोहतरमा सईदा आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह ताला अन्हा रिवायत करती है, अन आयशा रजी अल्लाह अन्हा अन्ना रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम काल, मन ज़लमा कैद शिबर मिन अल अर्दी तुव्विकहू मिन सबईन अर्दीना। मुत्तफकुन अलैह। ये हदीस पाक इमाम बुखारी और इमाम मुस्लिम रिवायत करते हैं। सईदा आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह ताला अन्हो की रिवायत है कि आका दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जिसने एक जर्रा भी, एक हाथ कह लें या इससे मुराद थोड़ा सा भी जुल्म किया हो तो अल्लाह रब्बुल इज्जत जो है वो उसे 7 ज़मीनें की वुसअत के मुताबिक उसे उसके गले में तौक डाल देते हैं। तो ये जब तौक उसके गले में आता है तो फिर पता चलता है कि जुल्म करने का अंजाम क्या होता है। इसी तरीके से जब इंसान जुल्म करता है तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, फइय्याका व कराइम अमवालिहिम, बचो किसी का माल लेने से, वत्तकी दावतल मजलूम, और मजलूम की दुआ से बचो।
क्यों? फ़इन्नहु लैसा बैनहा व बैन अल्लाह हिजाबुन, क्योंकि उसके दरमियान और अल्लाह के दरमियान कोई हिजाब नहीं होता। जो मजलूम होता है वो अल्लाह ताला के साथ हमेशा के लिए मुंसलिक हो जाता है, अल्लाह ताला उसकी बात को सुनता है। दूसरा जो नतीजा है हज का वो सब्र है, कि इंसान सब्र करे। हज हमें सब्र सिखाता है। आप देखें कि 5 दिन जो हज की होते हैं, जिसके अंदर मनासिक अदा किए जाते हैं, उसमें बड़ा सब्र है। मीना के अंदर सब्र है, मुजदलफा के अंदर सब्र है, अराफात के मैदान में सब्र है, फिर अभी जमारात के आप खसूसी मनाजर देख रहे हैं उसमें सब्र है, अपनी बारी का इंतज़ार किया जाता है उसमें सब्र है, फिर तवाफ़ विदा करना है उसके अंदर सब्र है। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जो सब्र करने वाले हैं उन्हें क्या इरशाद फरमाता है? अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, इन्नमा युवफ़ साबिरून अजरहुम बिगैर हिसाब, बेशक सब्र करने वालों को उनका अजर बग़ैर हिसाब के दिया जाता है। जो सब्र करने वाले हैं उनके साथ हिसाब किताब नहीं होता। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने एक और जगह इरशाद फरमाया, वस्बिर वमा सब्रुका इल्ला बिल्लाह, सूरह नहल की आयात हैं, सब्र करो और तुम्हारा सब्र जो है वो सिर्फ अल्लाह के लिए हो। वला तहज़न अलैहिम वला तकफी दैक़िन मिम्मा यमकुरून, और ए महबूब करीम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम, जो लोग आपको तंग करते हैं आप उनके मुतल्लिक गमगीन ना हों, बेशक अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त एहसान करने वालों के साथ है। अल्लाह ताला जो है वो तकवा इख्तियार करने वालों के साथ होता है। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया कि अगर सब्र करना है तो वो अल्लाह ताला को हाजिर और नाजिर समझ के सब्र करो। तो जो हज के अय्याम में सब्र होता है वो अल्लाह ताला की ज़ात हमेशा पेश नज़र होती है, और जब इंसान वापस आता है हज करने से तो उसका नतीजा क्या है कि इंसान सब्र कर रहा है। अगर कोई गलत बात कहता है तो फिर भी सब्र है, अगर कोई ज़्यादती करता है तो फिर भी सब्र है, उसके लिए दुआएं हैं। तो सब्र जो है ये इंसान अल्लाह की रज़ा के लिए करता है, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसे अपनी रज़ा अता फरमाता है, उसे अपना कुर्ब अता करता है। जिसे अल्लाह ताला का कुर्ब हासिल हो जाए तो फिर उसे दुनिया की कोई तकलीफ तकलीफ नहीं देती। अन अबी हुरैरा अन रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम قال يقول الله تعالى ما لعبد المؤمن عندي جزاء اذا قبضت صفيه من اهل الدنيا ثم احتسبه الا الجنه। हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन्हु के रवायत है कि आका दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, अब हदीसे कुर्सी के अल्लाह ताला का इरशाद है कि मेरा जो बंदा मोमिन है मेरे नज़दीक उसकी कोई जजा नहीं, मगर क्या जजा है कि जब मैं उसकी पसंदीदा चीज़ उससे ले लेता हूँ और फिर उसको रोक लेता हूँ अपने पास, तो उसकी जजा सिर्फ जन्नत है। कभी कभार हमारी जो पसंदीदा चीज़ें हमारी औलाद होती हैं और वो अल्लाह ताला हमसे ले ले, या कोई ऐसी पसंदीदा चीज़ जिसे हम बहुत ज़्यादा पसंद करते हों अल्लाह ताला वो हमसे ले ले, तो फिर जब ऐसी पसंदीदा चीज़ें हमसे छिन जाती हैं, हम उस पर सब्र करते हैं, हम उस पर जज़ा फ़ज़ा नहीं करते, शोर व गोगा नहीं करते, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त क्या फरमाते हैं कि हम उसे जन्नत अता करते हैं। ये सब्र करने वाले का बदला है जो अल्लाह ताला की तरफ से उस सब्र करने वाले को दिया जाता है। इसलिए हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम का एक मंजर जो हजरत अब्दुल्लाह इब्ने मसूद बयान करते हैं, अन अबी अब्दुर्रहमान अब्दुल्लाह इब्ने मसूद क़ाल कअन्नी अन्ज़ुरु इला रसूलिल्लाहि यहकी نبي من الانبياء صلوات الله وسلامه عليهم। حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں کہ میں آج بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیکھ رہا ہوں جو نبی ہیں، آپ پر
अल्लाह ताला की बेशुमार रहमतें हों, सलाम हो, दरबहु कौम हो, आपकी कौम ने आपको मारा, फादबहु हो, आपको लहू लुहा कर दिया, वह हुआ यमसहु दम्मा, वो अपना खून पूछ रहे थे, मिन वजही ही अन वजही ही, अपने चेहरे मुबारक से, यकूल और साथ वो ये कहते थे, अल्लाहुम्मा ग़फिर लिक़ौमी फ़इन्नहुम ला यालमून, ऐ मेरे अल्लाह मेरी कौम को माफ़ फरमा दे क्योंकि ये मेरी हकीकत को नहीं जानते। मेरी हकीकत क्या है? मेरी हकीकत रहमत है, मैं पूरी दुनिया के लिए रहमत बन के आया हूँ। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने महबूब को सब्र का इस्तियारा बनाया, अलामत बना दी, निशान बना दिया कि देखिए किस हद तक सब्र कर रहे हैं, लोगों की ईज़ा के ऊपर आप सब्र फरमा रहे हैं। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की रवायत है, قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم من يريد الله به خيرا يصب منه, अल्लाह ताला जब किसी के साथ भलाई का इरादा करता है तो उसे मुसीबत, उसे आजमाइश से दो चार फरमाता है, उसे आजमाइश के अंदर लेके आता है। जब अल्लाह ताला किसी को भलाई देना चाहे तो फिर क्या करता है? अल्लाह ताला उसे आजमाइशों के अंदर लेके आता है, क्योंकि जब इंसान आजमाइशों में आता है तो फिर वो सब्र करता है, और जब सब्र करता है तो अल्लाह ताला उसे अपनी मैयत अता करता है। एक शुक्र है और एक सब्र है। शुक्र करने वाले को अल्लाह ताला की मज़ीद नेमतें हासिल होती हैं, और सब्र करने वाले को अल्लाह ताला की ज़ात हासिल होती है। नेमतें अल्लाह ताला की मखलूक हैं, जिसे मखलूक हासिल हो, मखलूक ने एक दिन फना होना है, ख़त्म हो जाना है, लेकिन जो अल्लाह ताला की ज़ात है, जो खालिक व मालिक है, जो इन सारी नेमतों को पैदा करने वाली है, वो हमेशा से है, हमेशा रहेगी, वो कभी नहीं फना होने वाली है। कुल्लु मन अलैहा फान, सूरह रहमान के अंदर इरशाद है, इस रूए ज़मीन पर जो भी चीज़ है, इस कायनात में जो भी है, हर एक ने फना होना है। वयबका वजहु रब्बिका ज़ुल जलाल वल इकराम, और आपके रब की ज़ात हमेशा रहेगी जो कि इज्जतों वाली है और जलाल वाली है। तो देखिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने यह भी फरमाया कि सब्र करो, क्योंकि सब्र का मतलब ये है कि इंसान हज का मकसद हासिल कर रहा है, हज का नतीजा उसकी ज़ात पे मुरतब हो रहा है, और फिर हज के नतायज में से एक नतीजा ये भी है कि इंसान अपने वालदैन का एहतराम करे, अपने वालदैन के साथ उसने सलूक करे, ये हज का नतीजा है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इरशाद फरमाया, वकदा रब्बुका अल्ला तअबुदू इल्ला इय्याहु वबिल वालिदैनि इहसाना, आपके रब ने फैसला फरमा दिया कि तुम अल्लाह ताला के अलावा किसी की इबादत ना करोगे, वबिल वालिदैनि इहसाना, और वालदैन के साथ एहसान करोगे। तो आपके रब का फैसला है, एक तो सिर्फ अल्लाह की इबादत करनी है और दूसरा वालदैन के साथ एहसान करना है। तो हज का जो नतीजा है वो नज़र आना चाहिए कि जब इंसान हज करके वापस आए, अगर उसके वालदैन जिंदा हैं तो वो वालदैन की खिदमत करे, फरमा बरदारी करे, और अगर वालदैन जिंदा नहीं हैं तो फिर वालदैन की कब्र पे जाके फातिहा खानी करे, उनके लिए दुआ करे, दुआए मगफरत करे, ये वालदैन के साथ उसने सलूक है। हज़रत अबू अब्दुर्रहमान अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की रवायत है, क़ाला सअलतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम अय्युल अमल अहब्बु इलल्लाह तआला। हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रिवायत करते हैं कि मैंने आका दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम से पूछा कि कौन सा अमल अल्लाह के नज़दीक ज़्यादा पसंदीदा है। क़ाला, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अस्सलातु अला वक्तिहा, नमाज को उसके वक़्त पर अदा करना ये सबसे ज़्यादा पसंदीदा अमल है।
कुल तो सुम्मा आई, मैंने अर्ज की उसके बाद कौन सा अमल? काला बिर्रुल वालिदैन, वालदैन के साथ उसने सलूक करना, उनकी फरमा बरदारी करना, उनकी दिलजोई करना, उनकी बात मानना। कुल तो सुम्मा आई, फिर मैंने पूछा फिर कौन सा अमल है? काला अल जिहाद फी सबीलिल्लाह, ये सबसे बेहतरीन अमल है। ये हदीस मुत्तफ़कुन अलैह है, जिसको इमाम बुखारी और इमाम मुस्लिम ने अपनी किताबों के अंदर जिक्र किया है। एक और हदीस पाक हजरत अबू हुरैरा रदी अल्लाह ताला अन्हो की रवायत है कि अन अभी हुरैरा तआलिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काल, रागीम अनफुन सुम्मा रागीम अनफ सुम्मा रागीम अनफुन मन अदरका अबवैही इंदल किबर अहदहुमा औ किलैहिमा फलम यदखुलिल जन्ना। कि आकाए दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, उसका नाक खाक आलूद हो, वो खाक आलूद हो, उसका नाक खाक आलूद हो, कि जिसने अपने वालदैन को बुढ़ापे में पाया उन दोनों में से किसी एक को या दोनों को, और जन्नत में दाखिल ना हुआ। तो हज का मकसद क्या है? हज का मकसद ये है कि उसका नतीजा नजर आना चाहिए कि जब इंसान वापस आए तो फिर वालदैन के आके खिदमत करे, उनकी फरमा बरदारी करे, उनके लिए जो है वो अपनी रहमत के पर बिछा दे, उनकी दिलजोई करे, उनके सामने ऐसा कलमा ना अदा करे जिससे उनको तकलीफ हो। एक और हदीस पाक, अन अनसिन अन्ना रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काल, मन अहब्बा अन युबसत लहू फी रिज़्क़। हज का एक नतीजा ये भी है कि इंसान अपने रिश्तेदारों के साथ उसने सलूक करे, सिला रहमी करे, ताल्लुकात ना तोड़े, रिश्तेदारों के साथ बना के रखे, रिश्तेदारों की खिदमत करे। अन अनसिन अन्ना रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काल, मन अहब्बा अन युबसत लहू फी रिज़्क़ व युनसअ लहू फी असरि फलयसिर रहीमा। आका दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो ये चाहता है कि उसके लिए रिज़्क़ कुशादा हो, बहुत ज्यादा उसे रिज़्क़ दिया जाए, और उसे रिज़्क़ की कुशादगी चाहिए, तो फिर वो क्या करे? अपने रिश्तेदारों के साथ सिला रहमी करे, ताल्लुकात को ना तोड़े। ताल्लुकात तोड़ने से इंसान के रिज़्क़ में कमी आ जाती है, और हज का जो नतीजा है वो इंसान की ज़ात पे मुरतब नहीं होता। अगर हज का नतीजा चाहते हैं तो फिर सिला रहमी करनी होगी। सईद आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह ताला अन्हु की रवायत है, अन आयशा तकालत काला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम, अर रहीमु मुअल्लकतुन बिल अर्श तकूलु मन वसलनी वसलहुल्लाह व मन कतअनी कतअहुल्लाह। सईद आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह ताला अन्हु रवायत करती हैं कि आकाए दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि रहम जो है ये मुअल्लक है अर्श के साथ। जिसने मुझे मिलाया अल्लाह ताला ने उसे मिला दिया, यानी जिसने सिला रहमी की अल्लाह ताला ने उसके साथ सिला रहमी की। वमन कतानी, और जिसने सिला रहमी को नहीं इख्तियार किया अल्लाह ताला ने उसके साथ अपना ताल्लुक तोड़ लिया। तो गोया के सिला रहमी ये हज के असरात में से है, हज के नताइज में से है। तो आज की नशिस्त में हमने हज के मकासिद, फलसफा, और फिर इन अय्याम ईद की रहमतें और बरकतें, और हज के बाद वापस आने पर इंसान की ज़ात पर कौन से असरात नज़र आने चाहिए, उन असरात को हमने बयान किया। जो नताइज जाहिर होने चाहिए उन नताइज को बयान किया। सबसे पहले तो ये है कि इंसान अल्लाह का जिक्र करे, क्योंकि हज का नतीजा इस सूरत में निकलता है कि इंसान दिन रात 24 घंटे अल्लाह अल्लाह करे, अल्लाह को याद करे। और उसकी दूसरी सूरत ये है, और दूसरा नतीजा ये है कि इंसान मुश्किलात में सब्र करना सीखे। और उसकी तीसरी सूरत और नतीजा उसका ये है कि इंसान अपने वालदैन का एहतराम करे। और चौथी सूरत यह है कि इंसान
رشتہ داروں کے ساتھ اس نے سلوک کرے. محترم ناظرین، آج کا پروگرام حج کے حوالے سے، عید کے ایام کی رحمتیں اور برکتیں اس حوالے سے تھا. آپ کا بہت شکریہ کہ آپ نے یہ پروگرام دیکھا، اور ہم آپ کے لیے دعا گو ہیں. اللہ رب العزت آپ کو ان ایام کی بے شمار رحمتیں اور برکتیں عطا فرمائے. ہم آپ کے لیے ہمیشہ دعا گو رہتے ہیں. ہمیں آئندہ پروگرام تک کے لیے آپ اجازت دیں گے. اگلے پیر کو انشاءاللہ ہم معمول کے مطابق آپ کے ساتھ ہوں گے. بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك.